हेलो फ्रेंड्स, इस चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो मैं हूं साहिल और आप देख रहे हैं रिप्ट्रॉनिक्स। इस वीडियो में मैं आपको एक मोबाइल जो आप मेरे हाथ में देख रहे हैं, इसका नाम है एक्स टच। इस मोबाइल में जो प्रॉब्लम है वो डेट का है, मतलब सॉफ्टवेयर डेट है ये मोबाइल। इसको ऑन करने के बाद इसमें क्या होता है कि जैसे डिस्प्ले पे लाइट आ रहा है, आप देख रहे हो इस तरह से, लेकिन ये फुली ऑन नहीं हो पा रहा है। तो इस तरह का जो प्रॉब्लम है वो मोस्टली मोबाइल के सॉफ्टवेयर के कारण होता है। मोबाइल में अगर सॉफ्टवेयर का कोई इश्यू है तो इस तरह का प्रॉब्लम जनरली मोबाइल में दिखाई देता है। तो हम एक ब्रिक मोबाइल या सॉफ्टवेयर डेड मोबाइल को किस तरह से रिपेयर कर सकते हैं। तो इस मोबाइल में जो प्रॉब्लम है वो मतलब गलत सॉफ्टवेयर डाल देने के कारण हो गया है। मतलब सॉफ्टवेयर डालते वक्त इसका जो ओरिजिनल फाइल है वो नहीं डाल के उससे मिलता जुलता दूसरा कोई फाइल डाल देने पर इस तरह का प्रॉब्लम आ जाता है। या मतलब समटाइम्स जो मतलब सॉफ्टवेयर करने वाले लोग मतलब टेक्नीशियन होते हैं, उनको मतलब जो फाइल है वो उसका आइडेंटिफिकेशन नहीं हो पाता है, इसीलिए इस तरह का गलत फाइल डल जाने से इस तरह का प्रॉब्लम आ सकता है। तो ये जो मोबाइल है इसका जो सॉफ्टवेयर है वो भी रेयर है, मतलब नेट पे इसका जो सॉफ्टवेयर है उतना मिल नहीं रहा है। आपको इसका जो सॉफ्टवेयर है उतना डाउनलोड करने को नहीं मिलेगा। तो इसीलिए जो टेक्नीशियन है वो कंफ्यूज होके मतलब दूसरा ही सॉफ्टवेयर इसमें ट्राई कर देते हैं, जिसके कारण इस तरह का प्रॉब्लम मोबाइल में दिखाई देता है। तो चलिए मैं आपको दिखाता हूँ इस तरह का प्रॉब्लम को किस तरह से सॉल्व किया जाता है। तो इसके लिए हमें क्या करना होगा, इससे रिलेटेड जितने भी फाइल होते हैं सभी को डाउनलोड करना होगा। और अगर आप मोबाइल में सॉफ्टवेयर करना जानते हैं तो आपको मालूम होना चाहिए कि किसी भी मोबाइल में सॉफ्टवेयर करने के लिए हमें 3 फाइलों का ज़रूरत होता है। एक होता है यूएसबी ड्राइवर, दूसरा होता है फ्लैश टूल और तीसरा होता है फ्लैश फाइल। तो जो यूएसबी ड्राइवर होता है वो मोबाइल को कंप्यूटर से कनेक्ट करने में हेल्प करता है, और जो फ्लैश टूल होता है वो मतलब एंड्रॉयड को मोबाइल में ट्रांसफ़र करने में हेल्प करता है। तो और जो इसका जो मेन फाइल होता है वो होता है एंड्रॉयड, जिसे हम फ्लैश फाइल या फॉर्मवेयर भी कहते हैं। तो हमें वो सभी फाइल को डाउनलोड करना होगा। तो सभी फाइल का डाउनलोड करने के लिए हम गूगल में जाएंगे और वहाँ से उसको डाउनलोड कर लेंगे। तो फिलहाल मैंने उस फाइल को डाउनलोड करके यहाँ पे रख लिया मेरे लैपटॉप में। यहाँ पे वो फाइल है ऑलरेडी, उसी फाइल को मैं यूज़ करूँगा। और दोस्तों, इस फाइल का ऑनलाइन लिंक कहीं मिल नहीं रहा है, तो ये फाइल मेरे पास, अगर आपको ये फाइल का ज़रूरत है तो आप मुझे मेल कर सकते, अपने मेल आईडी कमेंट बॉक्स में लिखे, मैं आपको मेल कर दूंगा इस फाइल को, क्योंकि ये फाइल इंटरनेट पे अवेलेबल नहीं है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और जानते हैं किस तरह से हमें जो फ्लैशिंग का टोटल प्रोसेस है उसे कर सकते हैं। तो ये जो मेरे पास जो मोबाइल है उसका मॉडल नंबर मैं पहले आपको दिखा देता हूँ एक बार अच्छी तरह से, और इसको मैं ओपन कर लेता हूँ। ओपन करने के बाद आप इसका देख सकते हो बैटरी है, और बैटरी निकालने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हो इसका मॉडल नंबर है स्काई लिखा हुआ है। इसका मॉडल नंबर में कोई नंबर या कोई इस तरह का नहीं लिखा हुआ है, सिंपली इसमें स्काई SKY लिखा हुआ है। और ये जो मतलब आप देख रहे हो कंपनी का नाम है एक्स टच, मतलब एक चाइनीज़ मोबाइल है ये। और उसके बाद डिज़ाइन बाय टेक सिंक और मेड इन चाइना। तो ये है मोबाइल का डिटेल इन्फॉर्मेशन, और इसका फाइल भी इंटरनेट पे अवेलेबल नहीं है, इसीलिए क्या है कि जो टेक्नीशियन है उनको थोड़ा सा कन्फ्यूजन हो जाता है इसको फ्लैशिंग करने में। तो चलिए मैं आपको दिखाता हूँ किस तरह से इसको फ्लैशिंग करना है। मेरे पास वो फाइल है, मैंने कहीं से मतलब वो फाइल को ला के मेरे कंप्यूटर में रखा हुआ है, तो मैं उसी फाइल को यूज़ करके इस मोबाइल को फ्लैशिंग करूँगा। तो चलिए मैं बैटरी को डाल देता हूँ। मतलब मोबाइल को फ्लैशिंग करने के दौरान आपको क्या करना है, इस तरह से बैटरी को एक बार निकाल लेना है और फिर से बैटरी को डाल देना है। और बैटरी को डालने के बाद आपको क्या करना है, मतलब जो फाइल है कंप्यूटर में उस सभी को ओपन कर लेना है। तो चलिए मैं कंप्यूटर की फाइल को ओपन करता हूँ। तो दोस्तों आप देख सकते हो यहाँ पे मेरे लैपटॉप में 2 फाइलें मैंने रखा हुआ है। एक है स्काई प्रो का, मतलब स्काई प्रो का, क्योंकि इसके अंदर हमें मतलब जितने भी इसको फ्लैशिंग करने के लिए जो टूल ज़रूरत है वो सभी इसके अंदर है, जैसे ड्राइवर, फॉर्मवेयर और SN राइटर टूल। मतलब ये तो मतलब जो IMA नंबर होता है वो मतलब उसमें एरर आ जाने पर उसको राइट करने के लिए यूज़ होने वाला टूल है। उसके बाद है SP फ्लैश टूल। तो हमें जो 3 फाइल चाहिए वो है ड्राइवर, फॉर्मवेयर और SP फ्लैश टूल। तो सबसे पहले हमें क्या करना है, इस ड्राइवर को इंस्टॉल करना है। इसको इंस्टॉल करने के बाद जो हमारा जो ये मोबाइल है एक्स टच का, वो क्या होगा, कंप्यूटर उसको डिटेक्ट कर लेगा। तो इसको इंस्टॉल करने के लिए क्या करते हैं, हम इसको ओपन करते हैं। और ओपन करने के बाद आप देख सकते हो इसमें 2 तरह के ड्राइवर को दिया गया है, जैसे आप देख रहे हो ऑटो इंस्टॉलर ड्राइवर और उसके बाद एंड्रॉयड CDC ड्राइवर। तो हम इस CDC ड्राइवर को इंस्टॉल करेंगे, और ऑटो ड्राइवर को इंस्टॉल करना बहुत ही आसान है। इसमें क्लिक करके इसको ओपन करके आप मतलब इसमें एक सेटअप फाइल होता है, जैसे आपका जो भी विंडोज़ है, मेरे पास 64 बिट विंडोज़ है तो मैं 64 को ओपन करूँगा। अगर आपके पास 86 का मतलब होता है 32 बिट विंडोज़, तो आपका अगर विंडोज़ 32 बिट है तो इसको यूज़ कर सकते हो।
तो 64 को ओपन करने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे सेट फाइल डीवी इंस्टॉल, इस तरह से एक फाइल है, इसको हमें डबल क्लिक करना है और फिर यस कर देना है और फिर नेक्स्ट, फिनिश। तो ये हो गया, मतलब जो ऑटो इंस्टॉलर ड्राइवर है उसको इंस्टॉल करने का प्रोसेस। और फिर मैं इसको बैक कर लेता हूँ और उसके बाद ये जो CDC है उसमें सेटअप फाइल नहीं दिया गया होता है। जैसे अभी आप देख सकते हो CDC, मतलब इसमें इस तरह का कोई फाइल है, आप देख रहे हो, इसका जो सेटअप इन्फॉर्मेशन इन्फो फाइल होता है। तो इसको इंस्टॉल करने का जो प्रोसेस है वो थोड़ा अलग है। तो इसको इंस्टॉल करने के लिए हमें क्या करना है, अपने जो कंप्यूटर होता है, जैसे आपको आपके डेस्कटॉप पे इस तरह के आइकन दिखेगा, तो उसमें आपको क्या करना है, राइट क्लिक कर देना है। मेरे आइकन का नाम दिस पीसी लिखा हुआ है, आपके विंडोज़ के मुताबिक इसका नाम चेंज हो सकता है, किसी में कंप्यूटर, किसी में माई कंप्यूटर, इस तरह से भी लिखा होता है। तो इस पर आपको राइट क्लिक कर लेना है, उसके बाद आपको प्रॉपर्टीज़ में जाना है। यहाँ जाने के बाद आपको डिवाइस मैनेजर में जाना है और डिवाइस मैनेजर के अंदर आपको क्या करना है, जैसे यहाँ पे किसी एक आइकन पे क्लिक कर देना है, जैसे डेस्कटॉप पे क्लिक कर देना है, या मतलब इसके अंदर के कोई भी आइकन को आप क्लिक कर सकते हो। तो यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपको एक्शन में जाना है और फिर ऐड लेजेंसी हार्डवेयर, इस तरह का ऑप्शन है, उसमें क्लिक करना है। फिर से नेक्स्ट में क्लिक करना है और फिर यहाँ पे आप देख सकते हो सर्च फॉर इंस्टॉल एंड हार्डवेयर ऑटोमेटिक। तो इसको नहीं सिलेक्ट करना है, आपको मैनुअल करना है। तो इसीलिए इंस्टॉल द हार्डवेयर दैट आई मैनुअली सेलेक्ट फ्रॉम द लिस्ट। तो इसको सेलेक्ट करने के बाद आपको फिर नेक्स्ट कर देना है और यहाँ पे कुछ भी नहीं करना है, फिर से नेक्स्ट कर देना है। और नेक्स्ट करने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हो लोकेशन देना है आपको, हैव डिस्क में क्लिक करना है। हैव डिस्क में क्लिक करने के बाद ब्राउज में जाना है, उसके बाद जो ड्राइवर जहाँ पे भी है वहाँ पे चले जाना है। तो ड्राइवर हमारा जो है वो डेस्कटॉप पे है, तो हम चलते हैं डेस्कटॉप पे, क्लिक करते हैं। डेस्कटॉप में क्लिक करने के बाद हमारा जो ड्राइवर है यहीं इसी फोल्डर में, जैसे आप देख सकते हो एक्सटॉच स्काई प्रो, तो इसी के अंदर जो हमारा ड्राइवर है, इसी के अंदर हमारा ड्राइवर है। तो इसको ओपन करते हैं और इसको ओपन करने के बाद फिर से एक फोल्डर है उसको भी ओपन करते हैं और फिर इस ड्राइवर में जाते हैं और फिर एंड्रॉयड CDC ड्राइवर में जाते हैं। और यहाँ पे जाने के बाद आप देख सकते हो एंड्रॉयड गैजेट CDC ड्राइवर, तो इसको सेलेक्ट करना है और फिर ओपन कर देना है। ओपन करने के बाद आप ओके कर सकते हो और फिर नेक्स्ट और फिर से नेक्स्ट, और इसको थोड़ी देर कंप्लीट होने देना है। और ये प्रोसेस कंप्लीट हो चुका है तो इसको फिनिश कर देना है। और इस तरह से जो हमारा CDC ड्राइवर है वो इंस्टॉल हो चुका है। तो इस विंडोज़ को हम क्लोज़ कर देते हैं। और दोस्तों इतना करने के बाद फिर से अब हमें क्या करना है, इस फ़ोल्डर में स्काई प्रो का जो फ़ोल्डर है, हमारे पास 2 फ़ोल्डर है। ए है मतलब टूल के लिए, इस फ़ोल्डर को मैं यूज़ कर रहा हूँ। अगर आपके पास टूल अलग है तो उसको यूज़ कर सकते हो, या तो आप अलग-अलग USB ड्राइवर और जो टूल होता है उसको डाउनलोड कर सकते हो। और जो मेन चाहिए वो हमें ये फ़ाइल चाहिए। तो इस फ़ाइल के अंदर आप देख सकते हो, इस फ़ाइल के अंदर मतलब जो ड्राइवर्स है और जो टूल्स है वो नहीं दिया गया है। आप देख सकते हो इसके अंदर सिर्फ फाइल को रखा गया है। तो इसीलिए मैं इसको यूज़ कर रहा हूँ, मतलब इसी मोबाइल का दूसरा प्रो वर्जन वाला सॉफ्टवेयर इसके अंदर है। तो मैं इसीलिए इसका जो टूल है उसको यूज़ कर रहा हूँ और जो जो फाइल है वो इसके अंदर है। तो इसके अंदर के टूल को यूज़ करके मैं जो ये सॉफ्टवेयर है उसको फ्लैशिंग करूँगा। तो इसको फिर से मैं ओपन कर लेता हूँ और ड्राइवर के बाद अब हमें क्या करना है, टूल को ओपन करना है। तो आप देख सकते हो यहाँ पे ड्राइवर का काम कंप्लीट हो चुका है और हमें अब क्या करना है, इस टूल को ओपन करना है और इसके अंदर के जो बाकी फाइल है उसको हमें यूज़ नहीं करना है। आप देख सकते हो यहाँ पे भी फॉर्मवेयर लिखा हुआ है। तो ये फॉर्मवेयर मतलब अगर हमारा जो मोबाइल है वो स्काई प्रो, इस तरह का प्रो वर्जन का अगर हमारा मोबाइल होता तो हम इस फॉर्मवेयर को यूज़ करते। लेकिन इस फॉर्मवेयर को अगर हम अपने मोबाइल में डालेंगे तो हमारा जो मोबाइल है वो डेड हो जाएगा, मतलब वो बूट नहीं हो पाएगा, सॉफ्टवेयर ब्रेक या मतलब सॉफ्टवेयर डेड, इस तरह का प्रॉब्लम हमारे मोबाइल में आ जाएगा। तो इसीलिए हमें क्या करना है, जो हमारा मोबाइल का जो भी मॉडल है हमें उसी मॉडल का फ़ाइल को डाउनलोड करके डालना है। अगर हम गलत मॉडल के फ़ाइल को डाउनलोड करके अपने मोबाइल के अंदर डाल देते हैं तो हमारा मोबाइल जो है उसमें सॉफ्टवेयर ब्रेक या सॉफ्टवेयर डेड होने का चांसेस, या बूट डेड आप उसे कह सकते हो। तो इस तरह का प्रॉब्लम आ सकता है। तो अब हम क्या करते हैं, ये जो फ्लैश टूल है उसको ओपन करते हैं। तो इसमें डबल क्लिक करते हैं और डबल क्लिक करने के बाद अब हमें क्या जाना है, फ्लैश टूल, इस तरह से एक ऑप्शन आप देख सकते हो, फ्लैश टूल यहाँ पे लिखा हुआ है। तो इसमें डबल क्लिक करना है और डबल क्लिक करने के बाद यहाँ पे देख सकते हो फ्लैश टूल ओपन हो चुका है। और इसमें हमें क्या करना है, जैसे आप फर्स्ट टाइम ओपन करोगे तो ये जो बॉक्स है आपका मतलब खाली रहेगा, इसमें आपको कुछ नहीं देखने को मिलेगा। तो
फ़िलहाल मैं इस सॉफ्टवेयर को एक बार यूज़ कर चुका हूँ, इसीलिए इसके अंदर कुछ मतलब जो सॉफ्टवेयर है ऑटोमेटिक लोडेड आ रहा है। आप पहली बार अगर ओपन करोगे तो इसमें आपको कुछ भी नहीं दिखाएगा और नीचे भी कुछ भी नहीं दिखाई देगा। तो अब क्या करना है, इस चूज़ में क्लिक करना है। आप यहाँ पे देख सकते हो चूज़ लिखा हुआ है, तो यहाँ पे क्लिक करना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद हमें कहाँ जाना है, मतलब डेस्कटॉप पे चले जाना है। और डेस्कटॉप में जाने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हो स्काई प्रो का आइकन यहाँ पे है। तो अब हम स्काई प्रो में नहीं जाएंगे, अब हमें जाना है स्काई का, मतलब जो एक्सट्रा का स्काई, सिर्फ स्काई लिखा हुआ जो फोल्डर है उसमें जाना है। तो इसमें चलते हैं और इसमें चलने के बाद फिर से इसको ओपन कर लेते हैं और यहाँ पे आप देख सकते हो एंड्रॉयड स्कैटर, तो इसको सिलेक्ट करके ओपन कर देते हैं। तो इसका जो फाइल है इसके अंदर लोड हो चुका है और लोड होने के बाद अब हमें क्या करना है, ये जो डाउनलोड बटन है उसमें हमें क्लिक कर देना है।